about the PN junction diode, right? So we discussed what is PN junction diode and how we can form a PN junction diode. And after that, we discussed two types of biasing which can be done in the PN junction. First is a forward biasing arrangement and second is the reverse biasing arrangement, right? उसके बाद हमने डिस्कस किया कि व्हाट आर द पैरामीटर्स व्हिच प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन फॉरवर्ड बायसिंग अरेंजमेंट एंड व्हिच पैरामीटर्स आर इंपॉर्टेंट इन द रिवर्स बायसिंग अरेंजमेंट, राइट? एंड आफ्टर दैट वी स्टार्टेड द वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पीएन जंक्शन डायोड. एंड हियर देयर आर टू टाइप्स ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स. फर्स्ट इज वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स फॉर द फॉरवर्ड बायस जंक्शन एंड सेकेंड इज द वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स फॉर द रिवर्स बायस जंक्शन. So in the yesterday lecture, we discussed about the VI characteristics of the forward bias junction. And in today class, we will discuss the VI characteristics of the reverse bias PN junction. So to discuss the VI characteristics of PN junction diode, we have to draw a circuit diagram. After that circuit diagram, we will discuss a curve between the applied voltage and the current. So first of all, we have to draw a circuit diagram for the reverse bias. For reverse bias PN junction, first we will draw a circuit. So all of we know that in a PN junction, when it is reverse bias, this is a PN junction P and N. A triangle indicates the P side and N indicates, this bar indicates the N side of the PN junction, and it is connecting to a micro ammeter. And here we are using a voltmeter. This is a voltmeter, right? And here we will use a voltage divider arrangement such that this P side is connecting to the negative terminal of the battery and this N side is connecting to the positive terminal of the battery, like this. And you can do like this. This is a voltage divider arrangement. So this is an external battery, negative terminal, positive terminal. So this is a circuit for the reverse bias PN junction, and this will be the direction of reverse bias current, IR. I indicates current and R is the reverse bias current from positive to negative. Hello. This is a circuit diagram for the reverse biasing PN junction. So here two things are important. First, ki how to connect. How to connect this circuit? How to connect PN junction with external battery? If you exchange, if you will exchange this connection, then this circuit becomes changed. Then it will convert into the forward biasing PN junction diode circuit, right? So connection is very important when you will draw a circuit diagram. Second thing is that you have to use a micro ampere, that is a micro ammeter. This is a micro ammeter which is used to measure the current. And I told you that in the case of reverse bias junction, the magnitude of current is small as compared to forward bias junction diode, because forward bias ke andar jo current hota hai, that is due to the presence of majority charge carrier. So uska jo magnitude hoga wo kis order mein hoga, that will be the order of milliampere. But in the case of reverse bias, current is due to the presence of minority charge carrier, so its magnitude will be the order of micron. Third point is we will use a potential divider arrangement. This is a variable resistance, or you can say
और यू कैन से दिस इज अ रियो स्टेट. जस्ट प्लीज अपने आप को म्यूट रखिए, इट क्रिएट्स अ लॉट ऑफ डिस्टरबेंस. थर्ड इम्पोर्टेंट थिंग इन दिस सर्किट इज वी आर यूजिंग अ पोटेंशियल डिवाइडर अरेंजमेंट. We are using a potential divider arrangement to change V. जैसे हम वी आर को चेंज करेंगे, दिस इज अ वी आर, तो वी आर चेंज होगा टू चेंज वी आर, बिकॉज यहाँ पे वेन यू विल चेंज दिस रजिस्टेंस, जब आपका यहाँ पे रजिस्टेंस चेंज होगा देन वी बिकम चेंज, और वी चेंज होगा तो यू कैन से करंट विल ऑल्सो चेंज. Current will also change. So you can say कि आपका जो potential divider arrangement is used to increase the reverse bias voltage across the diode. कि यहाँ पे जो हम potential divider arrangement ले रहे हैं तो by changing the resistance आपका voltage change होगा, तो voltage increase होगा, तो there will be the change in the current. So this is the potential divider arrangement. So these are the three points which you should keep in mind when you will draw the circuit diagram for the reverse bias PN junction diode, right? Uske baad, because we have to discuss the VI characteristics, so we should draw a plot between the reverse voltage and the reverse bias current, right? So now we will draw a curve between the voltage and current. बिकॉज आई टोल्ड यू कि आपका जो वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, वी हैव टू ड्रॉ दिस इज अलोंग एक्स एक्सिस. हम क्या लेते हैं, अलोंग एक्स एक्सिस वी हैव टू टेक द वोल्टेज एंड अलोंग वाई एक्सिस वी हैव टू टेक द करंट, राइट? तो यहाँ पे आपके पास इधर क्या हो जाएगा, रिवर्स this is the reverse by yahan pe you will take the reverse bias voltage and this is a reverse bias current. So it is indicated with the symbol IR and it is indicated with the symbol VR, right? And if we go back to the previous lecture about the VI characteristics of the forward bias PN junction, so what type of curve we draw, we observed this type of curve. Do you remember this thing? And I told you that up to this point there is a small increase in voltage with current. This was the VF and this was the IF. This is a case which we discussed in the previous lecture, and yahan pe humne kaha tha ki up to this point there is a small change in the current with respect to voltage, and after this point there is a abruptly increase in the current, and this voltage we called knee voltage. This voltage we called knee voltage, right? This is for the forward bias PN junction which we discussed in the yesterday lecture. And so today we will draw the reverse bias characteristics. So this is the negative side. So ये हमारे negative side है. This is the positive VR, negative VR. So now to draw the VI characteristics of this reverse bias PN junction, if we draw its basic diagram, जो इसका basic जो diagram था, it is like this. ये हमारा P साइड है, दिस इज N साइड, और यहाँ पे हमने क्या किया था, वी कनेक्टिंग लाइक दिस, दिस इज द कनेक्शन, देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ होल एंड देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड दिस इज अ पोटेंशियल बैरियर, और यहाँ पे क्या था, वी रिवर्स, यही था. And I told you that these electrons, these holes are attracted by this negative terminal of the battery, and they will move towards this. इस तरह से move करेंगे,
And similarly, these electrons are attracted by this positive terminal of the battery. Because here electron holes are present in majority amount, and here electrons are the majority carriers in this region. So what you can say ki in reverse bias ki aapka jo majority charge carrier hai wo they are moving away from the junction. Wo kahan ja rahe hain ki wo idhar ja raha hai, aapka jo hole ka movement idhar ho raha hai aur electron ka movement kya ho raha hai, idhar ho raha hai, means they are moving away from the junction. अगर वो जंक्शन से अवे जा रहे तो जंक्शन की तरफ कौन से जाएंगे, इधर कौन से जाएंगे? अगर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर दे आर मूविंग अवे फ्रॉम द जंक्शन, तो व्हाट अबाउट द माइनॉरिटी चार्ज कैरियर? इट मींस दैट कि आपका जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर होगा दे विल मूव टुवर्ड्स द जंक्शन. तो वो किधर जाएंगे? टुवर्ड्स द जंक्शन. तो यहाँ पे मीन्स यहाँ पे जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर मीन्स कुछ इलेक्ट्रॉन से वो इधर जाएंगे और इधर से कुछ होल से वो इधर आएंगे. तो देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ करंट अक्रॉस द जंक्शन. हमारा जो करंट फ्लो होगा वो किसकी वजह से हो गया? ड्यू टू द माइनॉरिटी चार्ज कैरियर. माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से करंट हुआ. और यहाँ पे जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर दे आर मूविंग अवे फ्रॉम द जंक्शन, एक इधर जा रहा है और एक इधर जा रहा है, तो आपका जो डिप्लीशन रीजन है वो क्या हो जाएगा? वाइड हो जाएगा. उसकी जो थिकनेस है दैट बिकम इंक्रीज फ्रॉम द इनिशियली. अगर उसका इनिशियली कुछ थिकनेस है तो ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दिस एक्सटर्नल सर्किट, जब हमने उसको बाइसिंग दिया, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ बाइसिंग? बाइसिंग का मतलब है कि हम अपने सिस्टम को, मीन्स पीएन जंक्शन डायोड को किसी एक्सटर्नल वोल्टेज से कनेक्ट कर रहे हैं. मीन्स प्रेजेंस ऑफ एक्सटर्नल सप्लाई इज कॉल्ड बाइसिंग. उसको हमने बायस कर दिया विद सम एक्सटर्नल वोल्टेज सोर्स, राइट? तो जैसे हमने एक्सटर्नल वोल्टेज सोर्स लगाया तो उसके डिप्लीशन रीजन क्या हो गया? वाइड हो गया. और इसका जो करंट है वो किसकी वजह से फ्लो हुआ? ड्यू टू द माइनॉरिटी चार्ज कैरियर. तो व्हाट यू कैन से कि यहाँ पे जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है, इफ आई से कि आपके जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर हैं, दे कैन नॉट मूव अक्रॉस द जंक्शन. इन रिवर्स बायस, इन रिवर्स बायस यू कैन से कि आपके जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर कैन नॉट मूव अक्रॉस द जंक्शन. अक्रॉस द जंक्शन जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर वो जंक्शन के अक्रॉस मूव नहीं हो रहे हैं. तो यू कैन से कि आपका जो स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट होगा, सेकंड पॉइंट यू कैन राइट कि जो स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट, स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट, जो स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट होगा अक्रॉस द जंक्शन, अक्रॉस द जंक्शन इज ओनली ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर. Small amount of current across the junction is due to only minority charge carrier. Minority charge carrier. तो हमारा जो करंट होगा वो किसकी वजह से होगा? Only due to the presence of minority charge carrier across the junction. And that minority charge carrier की वजह से जो current होगा, that current is called either reverse bias current or leakage current. That current is called, इस current को हम या तो क्या देंगे? reverse bias current, or you can say leakage current of order, जिसका order क्या होगा? माइक्रो एम्पियर. ऑर्डर माइक्रो एम्पियर, राइट? तो अगर हम इसका वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ करें तो हाउ इट विल बी कि क्योंकि रिवर्स बायस है तो दैट विल इंक्रीज इन द रिवर्स डायरेक्शन. ये आपका पॉजिटिव है, दिस इज द नेगेटिव साइड, तो इट विल गो लाइक दिस.
इसका जो ग्राफ होगा यहाँ से दिस इज द ओरिजन, तो इस तरह से इंक्रीज होगा एंड लाइक दिस, दिस इज द नेचर ऑफ कर्व. दिस इज द पॉजिटिव क्वाड्रेंट एंड ये हमारा नेगेटिव क्वाड्रेंट है. ये हमारे पास क्या हो गया, पॉजिटिव वी आर एंड दिस इज द पॉजिटिव आई आर. हेलो, प्रबंध कर लिया ना माइक ने. दिस इज अ पॉजिटिव वी आर एंड दिस इज अ नेगेटिव. ये हमारे पास रिवर्स बायस वोल्टेज इन द पॉजिटिव साइड और ये हमारा क्या हो गया इनसाइड द नेगेटिव साइड और ये हमारा क्या है ओरिजिन है. तो व्हाट यू कैन से, जैसे जैसे हम यहाँ से आपका वोल्टेज बढ़ेगा टुवर्ड्स द नेगेटिव साइड तो देर इज अ स्मॉल इंक्रीज इन द करेंट. यहाँ तक इस रीजन तक, इस रीजन तक यू कैन से मैंने इसको तीन रीजन में डिवाइड किया, रीजन वन, रीजन टू एंड रीजन थ्री. दिस इज अप टू रीजन वन, दिस इज रीजन टू एंड दिस इज रीजन थ्री, राइट. तो नाउ वी विल डिस्कस दिस थ्री डिफरेंट रीजन कि रीजन वन में क्या होगा. इन रीजन वन, रीजन वन में क्या होगा कि व्हेन वी विल इंक्रीज इंक्रीज द वोल्टेज, जैसे जैसे हमने वोल्टेज को इंक्रीज किया तो आपका जो करंट है दैट विल आल्सो इंक्रीज टुवर्ड्स द नेगेटिव साइड विद इंक्रीज वोल्टेज वी आर. तो आपका जो करंट है वो भी क्या हो गया, इंक्रीज हो गया अप टू दिस पॉइंट, राइट. तो व्हाट विल हैपन कि जैसे जैसे हमने वोल्टेज को इंक्रीज किया तो सपोज आपके जो पीएन जंक्शन के अंदर 10 माइनॉरिटी चार्ज कर रहे थे, जो हमने इसका ये बेसिक डायग्राम बनाया था, तो यहाँ पे जो करंट आएगा वो किसकी वजह से आ रहा था, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से. ये आपका पी साइड है एंड दिस इज योर एन साइड, राइट. एंड इफ आई से कि यहाँ पे 10 नंबर ऑफ होल्स हैं और आपके पास 5 नंबर ऑफ क्या है इलेक्ट्रॉन और यू कैन से 3 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और यहाँ पे भी क्या है 10 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है एंड 3 नंबर ऑफ होल्स. तो क्या होगा कि आपके पास यहाँ पे जो करंट इस रीजन के अंदर फ्लो होगा दैट इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर, राइट. तो जब जैसे सारे के सारे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर, क्योंकि माइनॉरिटी चार्ज कैरियर तो बहुत कम अमाउंट में है, तो जैसे सारे के सारे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर उस जंक्शन के अक्रॉस मूव हो जाएंगे तो व्हाट विल हैपन, उसके बाद कोई माइनॉरिटी चार्ज कैरियर नहीं बचेगा कि वो मूव हो पाए. तो व्हाट विल हैपन कि इस रीजन के अंदर देयर इज नो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर. कि जैसे जैसे हम वोल्टेज बढ़ा भी रहे हैं लेकिन देर इज नो प्रेजेंस ऑफ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर, क्योंकि जितने माइनॉरिटी चार्ज कैरियर प्रेजेंट थे अक्रॉस दिस डायोड वो सभी क्या हो चुके हैं, फ्लो हो चुका उनका. तो जब माइनॉरिटी चार्ज कैरियर ही नहीं रहेंगे तो यू कैन से कि यहाँ पे सैचुरेशन आ जाएगा. यू कैन से कि आपका जो दिस विद इंक्रीज द वोल्टेज, आपका जो वोल्टेज तो बढ़ रहा है रीजन टू के अंदर, बट यू कैन से इन रीजन टू विद व्हेन वी आर इंक्रीज, जब हमने वोल्टेज को तो इंक्रीज किया बट आपका जो आई आर है वो क्या हो गया, कॉन्स्टेंट, इट बिकम सैचुरेट. ये हमारा इसका जो कर्व आया दैट इज कॉन्स्टेंट, देर इज नो इंक्रीज ऑफ द करंट. बिकॉज करंट कब आएगा, when there is a flow of minority charge carrier across the junction, but हमारे पास जितने minority charge carrier present थे वो सभी move हो चुके हैं, तो there is no presence of the minority charge carrier across the junction. So what you can say कि inside the reason second there is a saturation value of this current, reverse bias current. तो यू कैन से कि सारे के सारे ऑल माइनॉरिटी चार्ज कैरियर क्रॉसेस द जंक्शन, सो आपका जो करंट है दैट बिकम सैचुरेट विद इंक्रीज द वीआर. नाउ व्हाट अबाउट रीजन थर्ड, रीजन थर्ड के अंदर क्या होगा, इन रीजन थर्ड दिस इज रीजन वन, दिस इज रीजन टू एंड व्हाट अबाउट रीजन थर्ड. नाउ वी फर्दर इंक्रीज द वोल्टेज, उसके बाद भी हम क्या करेंगे विद फर्दर इंक्रीज इन द वोल्टेज. हमने क्या किया, उस वोल्टेज को और भी बढ़ाया, तो व्हाट विल हैपन,
जैसे हम वोल्टेज को बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे, वोल्टेज इज वेरी हाई वोल्टेज पे, एट वेरी हाई वोल्टेज आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्रिएट हो जाएगा अक्रॉस द जंक्शन. अगर ये आपका जो वोल्टेज है when that is very large, तो आपके पास एक फॉर्मूला होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाई डी. ई इज द इलेक्ट्रिक फील्ड, ई हमारे पास क्या इलेक्ट्रिक फील्ड, वी इज द अप्लाइड वोल्टेज एंड डी इज द थिकनेस. तो यहाँ पे क्या होगा कि जैसे हमने वोल्टेज को बढ़ाया, जब हमने रिवर्स बायस वोल्टेज को बहुत ज्यादा कर दिया इस बैटरी की हेल्प से एट वेरी हाई वैल्यू ऑफ दिस वोल्टेज, तो आपका देयर इज अ लार्ज वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी क्रिएटेड अक्रॉस द जंक्शन. पीएन जंक्शन के अक्रॉस क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे वी आपका इंक्रीज हो रहा तो ई भी इंक्रीज होगा, तो यू कैन से डी इज द कॉन्स्टेंट, डी बिकम कॉन्स्टेंट. वट इज डी हेयर, डी इज द थिकनेस ऑफ दिस डिप्लीशन रीजन. D हमारे पास क्या है, थिकनेस ऑफ द डिप्लीशन रीजन. व्हाट विल हैपन एक्चुअली यहाँ पे क्या होगा कि जैसे ही हम वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं तो जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर तो क्या हो रहे हैं, अवे फ्रॉम द जंक्शन जा रहे हैं, और माइनॉरिटी चार्ज कैरियर टुवर्ड्स द जंक्शन जा रहे हैं. तो व्हाट विल हैपन, एक सिचुएशन ऐसी आ जाएगी, मैं कहाँ ड्रॉ करूँ, यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ मैं इसको समझाने के लिए, कि दिस इज योर बेसिक डायग्राम. तो यहाँ पे व्हाट वी आर डिस्कसिंग अबाउट द रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक्स, एंड आई टोल्ड यू कि आपका जो रीजन वन के अंदर व्हाट विल हैपन, कि रीजन वन में स्मॉल चेंज इन द वोल्टेज, जैसे जैसे आपका वोल्टेज बहुत कम, यहाँ से हम वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे, तो व्हाट विल हैपन कि आपका जो रिवर्स बायस वोल्टेज है, रिवर्स बायस करंट है, वो भी चेंज होगा स्मॉल विद स्मॉल वैल्यू के साथ इंक्रीज होगा. एंड इन द रीजन सेकेंड, इन सेकेंड रीजन के अंदर व्हाट विल हैपन कि आपकी जो इसकी वैल्यू दैट बिकम, तो अभी हम बात कर रहे थे, वी आर डिस्कसिंग अबाउट द रीजन थर्ड. तो आपका जो रीजन थर्ड है इसके अंदर देयर इज अ अब्रप्टली चेंज इंक्रीज ऑफ द IR. यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका जो रिवर्स बायस करंट है वो एब्रप्टली इंक्रीज हो रहा है टुवर्ड्स द नेगेटिव साइड. तो ऐसा क्यों हो रहा है, बिकॉज दिस इज अ फॉर्मूला ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड विद द अप्लाइड वोल्टेज. जैसे जैसे हम फर्दर इस वोल्टेज को बढ़ाएंगे, दैट इज अ रिवर्स बायस वोल्टेज, सो व्हाट विल हैपन कि आपके पास अक्रॉस दिस पीएन जंक्शन देयर विल बी द फॉर्मेशन ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड, एंड दैट इलेक्ट्रिक फील्ड इज वेरी लार्ज और रेज टू पावर 7 वोल्ट पर मीटर एट वेरी हाई वोल्टेज ऑफ दिस रिवर्स बायस करंट. तो इसका जो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा दैट इज द ऑर्डर ऑफ 10^7 वोल्ट पर मीटर, एंड इट इज वेरी लार्ज इन द नंबर. तो आपका देयर इज अ लार्ज फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड अक्रॉस द जंक्शन. तो अक्रॉस द जंक्शन आपके पास बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगा. एंड व्हाट अबाउट दिस थिकनेस, डी इज द थिकनेस ऑफ दिस डिप्लीशन लेयर, थिकनेस ऑफ डिप्लीशन रीजन. तो ये जो है ये वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, कॉन्स्टेंट हो जाएगी एट वेरी लार्ज वैल्यू ऑफ दिस अप्लाइड रिवर्स बायस वोल्टेज. आफ्टर देयर इज अ लार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी जनरेटेड
अक्रॉस दिस पीएन जंक्शन एंड एट दैट पॉइंट आपके जो उसकी थिकनेस है, थिकनेस ऑफ डिप्लीशन लेयर बिकम कॉन्स्टेंट बिकॉज सारे के सारे माइनॉरिटी मेजोरिटी चार्ज कैरियर थे जो सभी के सभी क्या हो चुके हैं, दे मूव अवे फ्रॉम द जंक्शन. जो यहाँ पे जितने भी आपके मेजोरिटी चार्ज कैरियर थे वो सभी क्या हो चुके हैं, दे क्रॉस द जंक्शन. और जब ये क्रॉस कर देंगे तो आपकी जो डिप्लीशन लेयर मैक्सिमम पॉइंट से मैक्सिमम थिकनेस पे अचीव हो जाएगी एंड आफ्टर दैट इट बिकम कॉन्स्टेंट. तो डी की वैल्यू हमारे पास कॉन्स्टेंट रहेगी एट वेरी लार्ज वैल्यू ऑफ दिस रिवर्स बायस वोल्टेज. राइट नाउ व्हाट विल हैपन, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया, देयर इज अ लार्ज फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड अक्रॉस दिस पीएन जंक्शन डायोड, तो क्या होगा कि देयर इज अ ब्रेकिंग ऑफ द कोवलेंट बॉन्ड. जो यहाँ पे पीएन जंक्शन के पास जो भी कोवलेंट बॉन्ड है, कोवलेंट बॉन्ड बिकम ब्रेक. कोवलेंट बॉन्ड क्या हो जाएंगे, ब्रेक हो जाएंगे. एंड जब आपके पास कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक होंगे तो व्हाट विल हैपन, देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होल पेयर. बिकॉज जब आपके पास कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक होता है तो व्हाट विल हैपन कि अगर मैं सिलिकॉन या जर्मेनियम का एग्जांपल लूं, इफ आई टेक द एग्जांपल ऑफ सिलिकॉन, तो ये सिलिकॉन का स्ट्रक्चर, इट कंसिस्ट ऑफ फोर कोवलेंट बॉन्ड, इसके अंदर इस तरह से बॉन्डिंग है. तो जब एक बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, होल. तो यहाँ पे बहुत सारे कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक हो गए ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दिस लार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड. तो यू कैन से देयर इज अ लार्ज फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होल पेयर. क्योंकि यहाँ पे इस जंक्शन के अक्रॉस वेरी हाई इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया है एंड ड्यू टू दिस हाई इलेक्ट्रिक फील्ड अ लार्ज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होल पेयर बिकम जनरेटेड. तो जब इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो गए तो मीन्स हमें मेजोरिटी कैरियर भी मिल गए और माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी मिल गए जो पहले खत्म हो गए थे, जिन्होंने सबने आप जो आपके सारे के सारे जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर थे जो यहाँ पे सेचुरेशन आ गया था, अब वो क्या हो गया है, चेंज हो गया क्योंकि हमें फिर से माइनॉरिटी चार्ज कैरियर मिल गए हैं. और यू कैन से देयर इज अ लार्ज फ्लो ऑफ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर अगेन, यहाँ पे जो आपके पास फिर से हमें क्या मिल गए, यहाँ पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर. तो देयर इज अ लार्ज नंबर ऑफ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर दैट विल मूव अक्रॉस द जंक्शन. वो हमें माइनॉरिटी चार्ज कैरियर अब कहाँ से मिले हैं, फ्रॉम दिस लार्ज वैल्यू ऑफ दिस इलेक्ट्रिक फील्ड. राइट, तो क्या होगा कि ड्यू टू दिस लार्ज वैल्यू ऑफ दिस इलेक्ट्रिक फील्ड माइनॉरिटी चार्ज कैरियर बहुत सारे आ जाएंगे, दे विल फ्लो टुवर्ड्स द जंक्शन एंड यू विल गेट कि एट दिस वोल्टेज देयर इज अ लार्ज इंक्रीज ऑफ द करंट. गेटिंग माई पॉइंट कि यहाँ पे हमारा जो करंट है वो एब्रप्टली या रैपिडली इंक्रीज क्यों हुआ, लार्ज इंक्रीज क्यों हुआ, क्योंकि एट दिस पॉइंट यहाँ पे क्या हो रहा है, इस वोल्टेज के ऊपर हमारे पास जंक्शन के अक्रॉस इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया है और उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से देर इज अ फॉर्मेशन और जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होल पेयर. और इलेक्ट्रॉन होल पेयर की वजह से हमें बहुत सारे मेजोरिटी चार्ज कैरियर भी मिले और माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी मिले. और जब माइनॉरिटी चार्ज कैरियर ने क्या किया, दे अगेन स्टार्ट टू मूव टुवर्ड्स द जंक्शन. और जब वो फिर से जंक्शन की तरफ मूव करना स्टार्ट करेंगे तो अगेन दे विल क्रिएट द करंट, रिवर्स बायस करंट. तो इस वोल्टेज को हम क्या कहेंगे, दैट इज अ जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज. दिस इज अ जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज. तो यू कैन से कि जब आपका जो रिवर्स बायस वोल्टेज व्हेन दिस रिवर्स बायस वोल्टेज इज इक्वल टू VZ, इस वोल्टेज को हमने क्या नाम दिया, जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज. Z स्टैंड्स फॉर जीनर ब्रेकडाउन. तो इस पे क्या होगा, देयर इज अ लार्ज इंक्रीज ऑफ करंट, रिवर्स करंट, रिवर्स बायस करंट due to presence of due to the presence of high electric field. Due to the presence of high electric field. So that reason is called Jenner breakdown reason.
जैसे वहां पे हमारी कौन सी वोल्टेज आई थी, नी वोल्टेज। जब हम फॉरवर्ड बायसिंग की बात कर रहे थे तो यू व्हेन यू गो बैक टू द प्रीवियस लेक्चर तो यू विल रिमेम्बर कि हमारी इस वोल्टेज के बाद हमें रैपिडली इंक्रीज मिला था करंट का, फॉरवर्ड बायस करंट का, दैट इज अ नी वोल्टेज, राइट। और यहाँ पे हमारा किसके बाद हमें रैपिडली इंक्रीज मिला है अबाउट द रिवर्स बायस करंट, दैट इज द जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज। इसको हमने किससे डिनोट किया, वीजेड से, राइट। सो दिस इज अ रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पीएन जंक्शन डायोड। अगर इफ आई ड्रॉ द कंप्लीट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पीएन जंक्शन, दोनों को अगर हम मर्ज कर दे, वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पीएन जंक्शन, तो हाउ यू विल ड्रॉ, ये जो रीजन होगा, दिस इज फॉर द फॉरवर्ड बायस एंड दिस इज फॉर द रिवर्स बायस। ये जो रीजन है, ये हमारे पास इस वोल्टेज को हम क्या कहेंगे, नी वोल्टेज। दिस वोल्टेज इज नी वोल्टेज एंड दिस वोल्टेज इज कॉल्ड जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज। जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज अलोंग एक्स एक्सिस यू आर टेकिंग द वोल्टेज एंड अलोंग वाई एक्सिस यू आर टेकिंग द करंट। You are taking the current, right? So ये जो reason होगा, it comes under for the forward bias. लेकिन कर ले यार तू. And this reason comes under for the reverse bias. For the reverse bias. So this is the complete VI characteristics of a PN junction diode in forward biasing as well as in the reverse biasing, right? तो यहाँ पे कई बार आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन भी आता है कि व्हाट इज द नेचर ऑफ कर्व। अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट इज, अगर आपके पास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि व्हाट इज नेचर ऑफ कर्व, ये भर दे बरस का हो गया, ये पापा कह रहे हैं नेचर ऑफ वीआई कर्व, नहीं गया यार कहे हो तो मैं तो, फॉर पीएन जंक्शन डायोड। What is nature of VI curve for the PN junction diode? यहाँ पे मैंने define नहीं किया कि I am talking for the forward biasing or I am talking for the reverse biasing. अगर यहाँ पे कुछ नहीं लिखा means we have to discuss the complete nature, forward nature as well as reverse nature. कि reverse bias के अंदर उसका nature कैसा होगा और forward bias के, तो option first is nature of curve is like this. एक आपके पास इस तरह का option है, this is first option. सेकेंड ऑप्शन है आपके पास, आपने इस तरह से ड्रॉ कर दिया है, ये कई बार कंपटीशन एग्जाम में भी आता है। एंड ऑप्शन थर्ड इज इस तरह का भी हो सकता है, एंड फोर्थ इज only this. X-axis and y-axis has their usual meaning. Means along x-axis I am taking voltage and along y-axis I am taking the current. So इस तरह के चार nature given है कि what will be the nature of VI curve for the PN junction diode. तो आपका option first और option fourth correct हो सकता है, but यहाँ पे there is no term like forward biasing or reverse biasing, तो what does it means कि हमें उसका complete picture draw करना है। ये भी सही है, but this is incomplete, ये partial है, क्योंकि यहाँ पे ये सिर्फ किसका दिखा रहा है, it indicates only for the VI characteristics of the forward bias PN junction, इसका reverse का nature नहीं दिखाया, तो ये partially correct है, और ये आपका complete correct होगा, तो इसका जो answer होगा, that is option A is correct, right? ये आपका जो ऑप्शन थर्ड है, दैट इज सेकंड एंड थर्ड बोथ आर रॉन्ग, राइट। तो आपका जो फॉरवर्ड बायस वोल्टेज के अंदर, इन फॉरवर्ड बायसिंग तो ये हमारा कंप्लीट कर्व है, तो व्हाट यू कैन से कि इन इन फॉरवर्ड बायस जंक्शन, इन फॉरवर्ड बायस जंक्शन नी वोल्टेज इज इंपॉर्टेंट,
एंड इन द रिवर्स बायस जंक्शन दैट जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज इज इंपॉर्टेंट. Zener breakdown voltage. And I think in your syllabus there is one experiment. You draw the VI characteristics of the forward biasing and reverse bias. When you will come into the college and you will perform the experiment in your experimental lab, so आपने prove करना है कि forward bias के अंदर हमें इस तरह का curve मिल रहा है. You will prove this thing experimentally. And जब आप reverse bias characteristics draw करोगे तो you have to prove कि हमें किस तरह का curve मिल रहा है, इस तरह का curve मिल रहा है. ये सब आप प्रूव करोगे इन योर एक्सपेरिमेंटल लैब. देयर इज वन एक्सपेरिमेंट अबाउट द वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पीएन जंक्शन डायोड. सो यू विल डिस्कस फॉरवर्ड बायसिंग कैरेक्टरिस्टिक्स फॉरवर्ड बायस एज वेल फॉर द रिवर्स बायस, राइट. सो दिस इज ऑल अबाउट द पीएन जंक्शन डायोड. व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ पीएन जंक्शन डायोड एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ बायसिंग दैट कैन बी डन इन द पीएन जंक्शन डायोड एंड आफ्टर दैट VI characteristics of the PN junction diode, right? So in the next lecture, we will start new topic that is the metal semiconductor junction. अभी तो हमने कौन से junction की बात की है? We discuss about the PN junction, P side positive and negative PN junction. ये आपका जो topic अभी तक चल रहा था that is PN junction. जो आपका next topic that we will discuss in the next class that is a metal semiconductor junction. यहाँ पे तो हमने दोनों सेमी कंडक्टिंग मटेरियल यूज किए थे. पी भी आपका सेमी कंडक्टर था, पी टाइप सेमी कंडक्टर और एन टाइप सेमी कंडक्टर. और उन दोनों को हमने क्या किया था, सैंडविच किया था. हमने उनको क्या किया था, मिक्स किया था. और लेकिन नेक्स्ट जो टॉपिक होगा दैट इज अ मेटल सेमी कंडक्टिंग जंक्शन, सेमी कंडक्टर जंक्शन. यहाँ पे एक हम मेटल लेंगे and another will be the semiconductor, and when they will form a boundary, that kind of junction is called MS junction, metal semiconductor junction. That we will discuss the how we can form a metal semiconductor junction, what are the properties of this metal semiconductor junction, and what are the advantage application of this metal semiconductor junction. That we will discuss in the next class, right? So I think for today it's fine. If now fine. एक student का message आ रहा कि ma'am book का नाम, book की PDF send कर दो, book की PDF send कर दो. Okay. But book की PDF I will check book. मैं तो actually आपको